साउंड इफेक्ट कितना इंपॉर्टेंट है एक दोस्तों से पूछिए जो महीने के लाखों रुपए कमाते हैं। ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है साउंड डिजाइन एक ऐसी चीज है जिससे आप व्यूअर्स को बिना स्क्रीन पर विजुअल्स दिखाए भी फील करा सकते हैं। अगर आप वीडियो एडिटिंग करते हो और आपको हाई क्वालिटी साउंड इफेक्ट्स की ज़रूरत पड़ती है तो ये वीडियो आपके लिए काफ़ी यूज़फुल होने वाली है। आज की वीडियो में मैं आपको 1240 प्लस फ्री साउंड इफेक्ट्स पैक के बारे में बताऊंगा, जिसे आप अपने YouTube वीडियोस, शॉर्ट्स, रील्स, गेमिंग वीडियोस और सिनेमैटिक एडिट्स में यूज़ कर सकते हो। इस साउंड इफेक्ट्स पैक में आपको वूश ट्रांजिशन, इम्पैक्ट, हिट, नोटिफिकेशन, क्लिक, पॉप, सिनेमैटिक, हॉरर, ग्लिच, UI और मेनी अदर SFX मिलेंगे। अगर आप बिगिनर हो या प्रोफेशनल एडिटिंग करते हो, ये SFX पैक आपके एडिटिंग वर्कफ्लो को फास्ट और बेटर बनाने में हेल्प करेगा। वीडियो यूज़फुल लगे तो लाइक ज़रूर करना और ऐसे ही फ्री एडिटिंग रिसोर्सेज, साउंड इफेक्ट्स और वीडियो एडिटिंग टिप्स के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लेना।